EPW India Private Limited, one stop solution for all your IT needs, लाया है आपके लिए धमाकेदार लकी ड्रॉ। हमारा पता है पार्क लेन, सी ब्लॉक, CTC मार्केट, ग्राउंड फर्स्ट एंड सेकेंड फ्लोर, सिकंदराबाद, हैदराबाद। आइए नाज़रीन, अगली खबर हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि डिमोलिश को लेकर है, क्योंकि GHMC की जानिब से हायर ऑफिसर्स ने आकर डिमोलिश किया है। हम आपको बताते चले कि बेगमपेट माताजी नगर सर्वे नंबर 194/8/1 अंडर द सुपरविजन ऑफ रेवेन्यू एंड पुलिस ऑफिसर। तो बहरहाल जो इन लोग का ये कहना है कि FTA लैंड है, गवर्नमेंट की लैंड है, जहां पर कुछ लैंड ग्रापर्स कब्जा कर रहे हैं, जिसकी वजह से इन लोग ने डिमोलिश किया है। कहीं ऐसे बीजेपी के लीडर्स ने मिलकर कंप्लेंट दर्ज की, बाद उसके जो एक्शन लिया गया। तो आइए खबर हम आपको दिखाते हैं बेगमपेट से। कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, गेमिंग डेस्कटॉप्स, CCTV कैमरा सेट्स और डेस्कटॉप एक्सेसरीज की शॉपिंग पर हैदराबाद सिकंदराबाद का सबसे बड़ा स्टोर EPW इंडिया प्राइवेट लिमिटेड दे रहा है ये ऑफर, जो सिर्फ 24 मार्च 2024 तक ही वैलिड है। इंतजार किस बात का है, जल्द ही जाइए और अपने कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स और डेस्कटॉप की खरीदारी करें और जीते यामाहा फसीनो जैसे ढेर सारे प्राइजेस। मजीद जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉल या व्हाट्सएप करिए।